तो हेलो दोस्तों, आज स्वागत है हमारे न्यू वीडियो में। और आज हम सीखने वाले हैं जो डिस्प्ले कनेक्टर होते हैं वो टूट जाते हैं तो उसको हम कैसे चेंज करें। कई भाइयों को चेंज करना नहीं आता होगा, तो ये मेरे सर के थ्रू सिखाया जा रहा है। मतलब मेरे सर ये कर रहे हैं, मैं भी सीख रहा हूँ, मतलब आपको भी सिखा रहा हूँ। तो उसको आयरन के ऊपर इसको रख लेना है और फ्लैक्स लगा लेना है। उसके बाद इसको हीट कर देना है और चिमटे की मदद से इसको हल्का सा, जोर ज़बरदस्ती नहीं करने से, सिर्फ हल्का सा प्रेस करना है, वो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। जैसे आपको वो दिखाते हैं, देखो। इसको इसको एक ही जगह पे आयरन के ऊपर रखना नहीं, इसको हल्का इधर उधर करते रहना ताकि जो पत्ता है वो जले ना। ठीक है। उसके बाद देखो हमने फ्लैक्स लगाया, उसके बाद इसको आयरन पर रख के उसको सिर्फ इधर उधर कर रहे हैं ताकि जले ना हो। इजीली इसको हमने हटा दिया है। अब इसको कैसे लगाना है ये भी देख लेते हैं। ठीक है। तो ये रहा आपका फ्लैक्स पत्ता, इसके ऊपर आपको इसको लगाते कैसे ये भी सीख लेते हैं। हटाने तो देख लिया, आयरन के ऊपर रख के फ्लैक्स लगा के और उसको हीट होने देना है। और जो ये आपका पत्ता वाला जहाँ सेट होगा कनेक्टर, उसको ही सिर्फ रखना है आयरन के ऊपर, उसको आगे पीछे करना है ताकि ये जो जले ना। देखो कितनी सफाई से हमारा निकला है कनेक्टर। हम इसी को इजीली लगा सकते हैं, तो आपको अभी लगा के दिखाएंगे। तो फ्लैक्स लगा के आपको वैसे सेट कर लेना है पहले, क्योंकि ऊपर नहीं होगा सेट। अच्छे तरीके से इसको सेट करने के बाद आपको सिंपली आयरन के ऊपर ले जाकर रखना है और फिर वही प्रोसेस दोबारा रीअप्लाई करना है। आयरन के ऊपर रख के इसको हल्का फुल्का इधर उधर हल्का हल्का